हेलो फ्रेंड्स, मैं वेलकम बैक टू माय चैनल। तो फ्रेंड्स, आज आप सभी लोगों को दिखाऊंगा एक स्पेशल एडिशन ट्रैक्टर है महिंद्रा का, जो महिंद्रा सबसे पहला जो है लॉन्च किया था महिंद्रा इवोटेक प्लस 585 DI का, जो स्पेशल एडिशन ट्रैक्टर है न्यू कलर के साथ। ये जो सबका जो है पहला वाला मॉडल है। रिम देख सकते हो सिल्वर कलर का और इंजन जो है ब्लैक कलर का, और इसके अंदर जो है देख सकते हो ये चेरी रेड कलर का इसका जो है बॉडी का कलर देखने को मिल जाता है। इंजन भी आप सभी लोगों को दिखा देता हूँ एक बारी। तो फ्रेंड्स, ये रहा इसका इंजन 2979 सीसी का जो है 4 सिलेंडर नॉन टर्बो नेचुरली स्पिरिटेड कूलेंट कूलिंग ओवरफ्लो रिजर्वायर वाला इंजन। और इसका फ्रंट टायर देख सकते हो 9/5/20 और पीछे का टायर जो है 14/9/28 चारों बीकेटी हाई लो टायर देखने को मिल जाता है। तो फ्रेंड्स, बहुत ही बढ़िया ट्रैक्टर है, कमाल का।